सम्राज्ञी लता जी नहीं रही। उन्होंने मुंबई के ब्रीचलैंड अस्पताल में आखिरी सांस ली। लता मंगेशकर की 8 जनवरी को कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद उन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती कराया गया। लता दीदी को कोरोना के साथ साथ निमोनिया भी था। वे आईसीयू में भर्ती रही। डॉक्टर्स ने कई दिन तक उन्हें ऑब्जर्वेशन में रखा, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। लता मंगेशकर का जन्म 28 सितंबर 1929 में मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था। उन्होंने 13 साल की छोटी उम्र से गाना गाना शुरू किया। 80 साल के अपने करियर में लता मंगेशकर ने 50,000 से ज्यादा गाने गाए। आज भारत ने आवाज की दुनिया का अपना सबसे अमूल्य रत्न खो दिया है। लता मंगेशकर, अलविदा। आपकी आवाज ही पहचान थी, है और रहेगी।